तो ही और दुई घड़ी हियन पे और वीर मैया होते हमारे यहाँ। जय हो श्रोताओ, हम अपनी बीती कह रही हैं, बोली वो बोली हम अपनी बीती कह रही हैं, तुम अपनी बीती समझिया। महाराज ने कुछ नहीं कहा, बोई बोली आइए महाराज, आप घोड़े पर सवार हो, इतना सुंदर आपका रूप है और शोभा भी बहुत पा रहे हो, आपका नाम क्या है? हमें ऐसा लग रहा है तुम कहीं के महाराज हो, बताओ कौन हो? अरे तो बतिया कर लो मेरे राजा जी, कोई बतिया रे कर लो मेरे राजा। आइए, केवल दो बातें करनी है, आप हमें बहुत प्रिय लग रहे हो, आओ ना आओ ना। दो